नमस्ते दोस्तों, मैं मेरे YouTube चैनल एजुकेशन अड्डा पे आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड लिपिक ग्रेड सेकंड जो थी अभी हुई थी, उसका रिजल्ट आ गया है। अब उसकी ऑनलाइन परीक्षा के संबंध में दिशा निर्देश कर्मचारी चयन बोर्ड ने ये दिशा निर्देश जारी किए हैं। दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट के बारे में दोस्तों ये वीडियो पूरा देखें। यदि अच्छा लगे तो लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो भी भाई इसमें सेलेक्ट हुए एलडीसी में, उनकी जो टाइपिंग टेस्ट होगी उसके बारे में वो एक बार जान सके कि कैसे होगी टाइपिंग टेस्ट। दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियो को शेयर करें। लिपिक ग्रेड सेकंड ऑनलाइन परीक्षा के संबंध में ये दोस्तों ऑफिशियल न्यूज़ है। दोस्तों www.rsmssb.rajasthan.go.in पर इसमें क्या है दोस्तों, एक बार आप देख लो। अभ्यर्थी है वो गति दक्षता परीक्षण परीक्षा के लिए निर्धारित समय सारणी के अनुसार 1 घंटे पूर्व परीक्षा स्थल पर अपनी उपस्थिति देवे ताकि उन्हें परीक्षा से पूर्व परीक्षा संबंधी ब्रीफिंग दी जा सके, उनकी जिज्ञासाओं का समाधान किया जा सके। 1 घंटे पूर्व आपको परीक्षा जो स्थल है वहाँ पर पहुँचना है आपको। दोस्तों, दूसरा है कि आशा है कि आपने ऑनलाइन परीक्षा के संबंध में आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध जो मॉक टेस्ट को देख लिया, मॉक टेस्ट जो भी है उनको वो देख लिया होगा, या आयोग कह रहा है उसकी प्रक्रिया को समझ लिया होगा। फिर भी यदि किसी बिंदु पर आपको अस्पष्ट है तो ब्रीफिंग के समय आप इनका समाधान कर लें। तीसरा है, यदि आपने मॉक टेस्ट को पहले से नहीं देखा है तो भी परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है और आप ब्रीफिंग में इस प्रक्रिया को समझ सकते हैं। परीक्षा कक्ष में भी किसी समय कोई भी दिक्कत आने पर समाधान के लिए समुचित कार्मिक उपलब्ध रहेंगे। ये तीसरा है। चौथा है, लिपिक ग्रेड सेकंड प्रथम फेज परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को द्वितीय चरण में कंप्यूटर पर प्रायोगिक परीक्षा हेतु उपस्थित होना होगा। यह परीक्षा कंप्यूटर पर ऑनलाइन ली जाएगी, यानी कंप्यूटर पर होगी, जिसमें प्रश्न पत्र ऑनलाइन उपलब्ध होंगे। प्रायोगिक परीक्षा के अंतर्गत प्रश्न पत्र 4 भागों में होंगे। कौन कौन से 4 भागों में देख लो दोस्तों। पहला है हिंदी गति परीक्षण, ये टाइपिंग टेस्ट है, गति परीक्षण के लिए होगा, ये भी 10 मिनट का होगा, 25 अंक है और अर्हता यानी पास होने के लिए आपको 9 मार्क्स लाने पड़ेंगे इसमें। दूसरा है अंग्रेजी गति परीक्षण, इसमें भी ये टाइपिंग के लिए स्पीड टेस्ट है और ये भी 10 मिनट का होगा, 25 अंक है और इसके लिए भी है जो कम से कम 9 अंक आपको लाने पड़ेंगे। तीसरा है हिंदी की दक्षता परीक्षण और चौथा भी है, ये एप्टीट्यूड है दक्षता परीक्षण, तीसरा और चौथा। ठीक है दोस्तों, ये भी 10-10 मिनट का होगा, यानी चारों मिला के 40 मिनट का होगा और कुल है वो 100 ये होगा अंक का, कुल 100 अंक। और पास होने के लिए आपको दोस्तों 38 अंक लाने ज़रूरी है, 37 अंक लाने ज़रूरी है, 37% लाने ज़रूरी है इसमें आपको पास होने के लिए। 5वां है परीक्षा के संबंध में सामान्य नियम, प्रश्न पत्र के स्वरूप, परीक्षा की प्रक्रिया, मूल्यांकन संबंधी मानदंड अभ्यर्थियों को दिशा निर्देश अनुसार अलग अलग होंगे। नोट, प्रश्न पत्र के स्वरूप, अंकों का विभाजन व मूल्यांकन संबंधी अन्य मानदंड आयोग द्वारा भी तय किए जा सकते, बाद में भी ये तय किए जा सकते हैं। अब गति परीक्षण टाइपिंग टेस्ट, स्पीड टेस्ट के लिए क्या है कि अभ्यर्थियों को दोनों भाषाओं में प्रश्न पत्र परिच्छेद जो पैराग्राफ होगा, पैराग्राफ दिया जाएगा, वो लाइनवार प्रदर्शित किया जाएगा एवं अभ्यर्थियों को उक्त की लाइनवार ही टाइप करना होगा। अंग्रेजी में परिच्छेद 500 शब्दों का होगा, हिंदी में 400 शब्दों का होगा। दोस्तों, अंग्रेजी में 500 शब्द करने टाइप और हिंदी में 400 शब्द टाइप करने हैं। अंग्रेजी में प्रत्येक सही 100 शब्द सही होंगे तो 5 अंक, 100 शब्द सही होंगे तो 5 अंक और हिंदी में आपको 80 अंक सही होने पर 5 अंक मिलेंगे। दोस्तों, फिर है दक्षता परीक्षा की मूल्यांकन प्रक्रिया में केवल उन्हीं अभ्यर्थियों को सम्मिलित किया जाएगा जो गति परीक्षण में उक्तानुसार न्यूनतम अर्हता प्राप्त कर लेंगे, उनको शामिल किया गया। जो न्यूनतम अर्हता प्राप्त, अर्हता मतलब जो न्यूनतम उत्तीर्ण अंक है वो अभ्यर्थियों को मूल्यांकन हेतु अंक की गणना प्रक्रिया के में किसी भी सामान्य त्रुटियों के अंक नहीं दिए जाएंगे, जिसकी सूची निम्नानुसार है। गलत वर्ण, ये शब्द ऐसे है जिनके अनुसार कोई अंक काटा जाएगा। पहला है गलत वर्ण शब्द या अंक लिखना, कोई भी गलत नहीं लिखना है। वर्णों शब्दों या अंकों का छूटना, वर्णों शब्दों अंकों या पंक्ति की पुनरावृत्ति करना, विराम चिन्हों का यथावत प्रयोग नहीं करना, शब्द अंतराल में त्रुटि करना, अंग्रेजी में कैपिटल एवं स्मॉल लेटर का यथावत प्रयोग नहीं करना और हिंदी में मात्राओं का यथावत प्रयोग नहीं करना। कोई भी कैपिटल की जगह स्मॉल लिख दिया और स्मॉल की जगह कैपिटल लिख दिया तो भी गलत हो जाएगा। मात्राओं में की अनावश्यक आवर्ती की दिखने हेतु नजर नहीं आती किंतु कंप्यूटर गलत बताता है। उदाहरण के लिए स्कूल LDWY ये उदाहरण दिया हुआ है, इसमें ये स्कूल ही सही होगा पहले वाला, न कि ये। दोस्तों,
ध्यान रखना आपको जब भी टाइपिंग करो तो ऐसे शब्द है जो बार बार यूज, एक तो स्पेस यूज नहीं करना है, ये भी ध्यान रखना है। फिर वर्णों का टंकन उचित प्रकार से नहीं करना, जैसे ये देखो म के लिए ई और ये दिया हुआ है, और फिर ई के, इसमें ई को ई सही माना जाएगा, ई को ई सही माना जाएगा दोस्तों, ध्यान रखना। फिर एफिशिएंसी टेस्ट, एफिशिएंसी टेस्ट मतलब दक्षता परीक्षण। दक्षता परीक्षण में आपको, दक्षता परीक्षण में क्या करना है दोस्तों, ये आपको नवा में इस भाग में अंतर्गत संबंधित अभ्यर्थियों को दोनों भाषाओं में प्रश्न पत्र सारणी के रूप दिए जाएंगे। आंकड़ों का अंकन, डाटा एंट्री में सूत्र संयोजन, ये कुल 25 अंक होंगे। प्रत्येक भाग है वो 25 अंक का, हिंदी में भी 25 और इंग्लिश में भी 25। ठीक है दोस्तों। अन्य दिशा निर्देश क्या है, अंग्रेजी टाइप के लिए प्रचलित फॉन्ट का उपयोग, ये देव LYS, देव LS 010, ये कुर्ती देवी के समान ही है, ये फॉन्ट यूज करना है। इसमें आपको अंग्रेजी में देव LYS 010 फॉन्ट का प्रयोग करना है आपको दोस्तों। ये फॉन्ट है पूरा दिया हुआ है, एक बार इसको देख लो। फिर हिंदी का कीवर्ड कैसा है, ये हिंदी का पूरा कीवर्ड है, इसको आपको यूज करना है, इस पे अभी इसे टाइपिंग करना शुरू करना है दोस्तों। ये हिंदी का फॉन्ट रहेगा। यह कीबोर्ड केवल दृष्टांत रूप से हैं, इसमें 0.10 फॉन्ट के अनुरूप चेक कर लेवे, आपको इसको यही चेक कर लेना हिंदी में कीबोर्ड। फिर अभ्यर्थी को चारों प्रश्न पत्रों में दोनों भाषाओं में गति व दक्षता परीक्षा अनिवार्य है, अन्यथा वो अनुत्तीर्ण मानेंगे। यदि उसने एक आध नहीं किया तो पूरे अनुत्तीर्ण माना जाएगा। चारों को करना जरूरी है और चारों को न्यूनतम लाना जरूरी है। फिर दोस्तों 12वां है, परीक्षा शुरू होने से पहले अभ्यर्थी को दिए गए निर्देशों को ध्यानपूर्वक अध्ययन कर लेना है चाहिए तथा अपनी आवश्यक सूचनाओं को प्रविष्ट कंप्यूटर पर ध्यान पूर्वक देखें। फिर ये 13वां है, अभ्यर्थी परीक्षा हॉल में अपनी जगह पर बैठने के पश्चात कृपया सुनिश्चित कर लेवे कि कंप्यूटर सही ढंग से कार्य कर रहा है या नहीं, ये भी आपको देख लेना। माउस सही कार्य कर रहा है नहीं, ये भी आपको एक बार देख लेना जब बैठो हो तब। फिर टंकन गति परीक्षण हेतु विशेष रूप से बनाए गए सॉफ्टवेयर का उपयोग करना, सॉफ्टवेयर है वो जो सॉफ्टवेयर दिया वही उपयोग करना, बाकी सॉफ्टवेयर का यूज नहीं करना है दोस्तों। फिर 15वां अभ्यर्थी द्वारा एक बार टेस्ट बटन शुरू करने के बाद सीधा पूर्ण समय होने के बाद ही रुकेगा, तो आप ध्यान रखें एक बार शुरू करने के बाद ये बीच में नहीं रुकेगा, आपका समय नष्ट नहीं करना बीच में, ध्यान रखना आपको। एक बार शुरू कर दिया तो शुरू हो जाएगा और पूरी 10 मिनट जब तक नहीं होगी तब तक अपने आप रुकेगा नहीं, तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है। 16वां है, प्रथम फेज की परीक्षा में सफल एवं पात्र अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट से प्रवेश पत्र एडमिट कार्ड उपलब्ध होने पर अपना डाउनलोड कर ले। अभ्यर्थी परीक्षा में के समय डाउनलोड किए हुए प्रवेश पत्र के साथ एक मूल फोटोयुक्त आईडी कार्ड साथ में ले आना। ये आपका साथ में जो डॉक्यूमेंट मंगाए वो आपको आईडी साथ कोई भी आधार कार्ड वगैरह ले जाना साथ में, और वेबसाइट से एक आपको जो एडमिट कार्ड मिलेगा वो भी आपको साथ में लेकर जाना है दोस्तों, नहीं तो प्रवेश पत्र में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। 17वां परीक्षा के दौरान किसी भी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक उपकरण मोबाइल, ये पूरी सही सावधानी है, आपको नहीं लेकर जाना है बीच में, ये वर्जन है। फिर अभ्यर्थी अपनी कीबोर्ड और कोई कीबोर्ड की स्टिकर के साथ नहीं लावे, कीबोर्ड दूसरा वो वहीं पे मिलेगा। ठीक है, आयोग परीक्षा की अभ्यर्थी की रिपोर्ट आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध करवाएगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। 20वां है, ये पूरा आपको दिशा निर्देश दिए हुए हैं, ये आपको एक बार पढ़ लेना है इनको कि ये फॉन्ट यूज करेंगे, हिंदी में देव LYS 010 फॉन्ट यूज होगा, ध्यान रखना दोस्तों। इसी पे आज अभी भी आप टाइपिंग करने शुरू कर दो और स्पीड बना लो। परीक्षा के दौरान कंट्रोल की का उपयोग नहीं करें, कंट्रोल की का उपयोग कभी नहीं करना आपको, और बैक स्पेस का उपयोग किया जा सकता है, इसमें बैक स्पेस आप कर सकते हो और कंट्रोल की आपको यूज नहीं करनी है दोस्तों। फिर एक्सेल जैसी दिखने वाली टेबल में आपको डाटा एंट्री करनी है, वो फॉर्मूला वाले स्थान पर सूत्र लिखने को निर्देशित किया जाएगा, ये भी ध्यान रखना दोस्तों। परीक्षा में यथासंभव किसी शॉर्टकट का प्रयोग न करें, शॉर्टकट जो भी की है उनका प्रयोग न करें, नहीं तो आपकी टाइपिंग टेस्ट गलत हो सकती है दोस्तों, ध्यान रखना। पूरी ऑनलाइन परीक्षा में माउस का आवश्यकता पड़ने पर ही उपयोग करें, माउस का प्रयोग जब करें जब कोई क्लिक करना है तभी करें, नहीं तो माउस का प्रयोग न करें ज़्यादातर, ध्यान रखें दोस्तों। यदि किसी कारण से हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर में समस्या आ रही तो अभिजागर को तुरंत सूचित करने हेतु हेल्प बटन दबावे। अभिजागर मतलब जो भी आपके कंप्यूटर कक्ष में होगा उनको सूचित करें दोस्तों, और हेल्प का बटन दबाना आपको। फिर आपको परीक्षा प्रारंभ होने से पूर्व अपना रोल नंबर, पासवर्ड हेतु आवेदन क्रमांक की अंतिम 4 अंकों का उपयोग करना है। आवेदन क्रमांक जो था उनके 4 डिजिट, पीछे वाले जो भी 4 डिजिट है उनका ही प्रयोग करना दोस्तों। उक्त रोल नंबर एवं आवेदन क्रमांक आपके प्रवेश पत्र पर अंकित हैं, उनके 4 अंक डिजिट यूज करना है, ध्यान रखना दोस्तों। फिर सॉफ्टवेयर के उपयोग हेतु दिशा निर्देश, ये सॉफ्टवेयर उपयोग हेतु दिशा निर्देश है।
ऑनलाइन परीक्षा में सर्वप्रथम आपको उपलब्ध कराए गए कंप्यूटर पर आपके रोल नंबर पूछा जाएगा, वो आवेदन क्रमांक के अंतिम 4 अंकों को पासवर्ड, लास्ट वाले जो 4 अंक है जो भी आपके रोल नंबर थे उनके जो पीछे वाले 4 अंक है, 4 डिजिट 4 डिजिट है, वो आपके पासवर्ड कहलाएंगे। ठीक है दोस्तों, आज से ध्यान रखना पासवर्ड वही है और वही यूज करना है पासवर्ड। समय शुरू होने से स्टार्ट एग्जाम बटन, जो आप ऑनलाइन एग्जाम देते हो सेम टू सेम वही प्रोसेस है। इसमें आपको स्टार्ट एग्जाम का बटन दबाना है और कंप्यूटर पर शुरू कर देना है। ठीक है दोस्तों, ये आपको पहला यही दिखेगा, पूरी कंप्यूटर स्क्रीन पे ये दिखेगा, आप ध्यान रखना। फिर इसमें आपको सेवर यूज करना है, टैब जो भी है आपका रोल नंबर लिखना है, फिर पासवर्ड मैंने बता दिया आपको, जो पीछे वाली 4 डिजिट है रोल नंबर की वही आपके पासवर्ड है। दूसरा है अभ्यर्थी हेतु दिशा निर्देश इंस्टीट्यूट बटन को क्लिक कर सकता है, जो उदाहरण के लिए क्लिक दिया हुआ है यहाँ पर कंप्यूटर पर। ठीक है, ऊपर वाला। अब ये पूरा ये है, ये ध्यान रखना। दूसरा ये तीसरा कैसे कैसे करना है, एक बार आप इसको देख लो पूरा ये पूरा देख लो, ऐसा आएगा। आपको कैसे क्या क्या लिखना है, वो आपको हेल्प बटन दबाना है, परीक्षा के सारे भागों की जानकारी यहाँ से भी वो एक बार देख लो दोस्तों। ठीक है, ये पूरी एक बार जानकारी दी है, कैसे टाइपिंग टेस्ट करना है, हिंदी एक्सेल प्रोफेशन यही है दोस्तों। और हिंदी में ऐसे ही आपको करना है, इंग्लिश में भी सेम टू सेम होगा, लेकिन यहाँ पर इंग्लिश दी हुई, यहाँ पर मैथ दी हुई दोस्तों। एकदम सरल है, एफिशिएंसी टेस्ट तो एकदम सरल है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, यदि आपको पूरा वीडियो एकदम समझ में आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि और पास वाले बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन पहले मिल सके। जब भी इसकी डेट आएगी तो मैं इनको नोटिफिकेशन देता रहूँगा दोस्तों। जब भी सेकंड ग्रेड जो है अभी हुई है एलडीसी की, इनकी जो टाइपिंग टेस्ट के लिए डेट आएगी तो तभी मेरे चैनल पर सबसे पहले देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकन को दबाएँ ताकि आप देख। धन्यवाद दोस्तों।